हेलो गाइस, यहाँ पर आज हम ये ऑफ रोडिंग कराने वाले हैं। आपको ये दिख रहा होगा रेलवे स्टेशन, मेट्रो स्टेशन। तो आज हम ये मेट्रो स्टेशन के अंदर अपनी कार को कुदाने वाले हैं। तो देखते हैं कार किधर से कुदाइए। तो गाइस इधर से तो नहीं होगा कार कुदाने। तो गाइस चलो देखते हैं, हम कैसे भी करके कुदा देंगे कार को। तो यहाँ पर मैं चल रहा हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो ये दुनिया आपको चाहिए तो किसी किसी ये दुनिया मालूम है कमेंट में बोलो और रेड हाथ दे दो। तो यहाँ पर देख सकते हो हम इसे ऐसे आगे चला रहे हैं। तो इधर से हम जंप करा दें, जंप। तो वैसे मैंने जंप करा दिया। अरे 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 यार, यहाँ से अब निकलना होगा फिर से एक टाइम जंप। अरे यार ऊपर देखो चल पा रहा है। तो गाइस एक टाइम फिर से जंप करते हैं, लगता है अरे हाँ, अरे यार इधर कहाँ कर